नमस्कार दोस्तों, एस के इलेक्ट्रॉनिक्स वर्क में आपका बहुत बहुत स्वागत है फिर से। तो मैं आज आपके लिए एक बड़ी ही अच्छी वीडियो लेकर आया हूँ। तो मेरे पास देखिए होम थिएटर रखा हुआ है। इसका मॉडल नंबर देख लीजिए, यहाँ पे A3300U लिखा हुआ है। ठीक है, तो ये FND का है। मैं आपको एक बार ज़रा इसको दिखा दूँ, देख लीजिए आप यहाँ पे। इसमें ये FND मॉडल, हाँ यही है A3300। तो इसमें बारीक ज़्यादा है। तो इसमें प्रॉब्लम क्या है, देखिए मैंने ऑन किया रखा है। इसमें मैं अगर कोई स्पीकर वगैरह भी लगा रहा हूँ, देखिए ये स्पीकर की वायर है। ये स्पीकर की वायर मैंने यहाँ पे रखा और इसमें आउटपुट ऑडियो में मैंने लगाया और इनपुट ऑडियो मैंने लगा रहा हूँ यहाँ पे। तो इसमें यहाँ पे अभी कोई ऑडियो नहीं आ रहा। मैं इसकी वॉल्यूम भी देखिए घुमा रहा हूँ, लेकिन मैंने यहाँ पे ये ऑडियो कनेक्टेड है। तो इसमें अभी कोई ऑडियो और कोई बेस वेस वगैरह नहीं आ रहा है। एक बार ऑन है, मैंने ऑन करके भी दोबारा से बहुत बार चला वाला लिया, कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा। तो हम इसको ओपन करके देखेंगे करना क्या है। इसको ठीक करना है हमें। तो ये हमें पिनें सारी हटा देनी होंगी। तो देखिए दो ये जो है ऊपर ये इनपुट है और नीचे दो है जो आउटपुट है। ठीक है, ये दो इनपुट की है या आउटपुट की है। इसमें प्रॉब्लम क्या है, बिल्कुल डेड है। इसमें सिर्फ ऑन हो रहा है, ये मतलब ऐसे ऑन हो रहा है पर इसमें कोई साउंड नहीं आ रहा। तो मैं इसको एक करूँगा, इसको मैं ओपन करके देखता हूँ। तो मैं इसको यहाँ पे आपके सामने ओपन कर दूँ। देखिए दोस्तों, वीडियो लंबी तो होगी पर इसमें आपको बहुत अच्छी मैं जानकारी भी दूँगा। ऐसा नहीं है कि हम आपको जैसे ही। तो मैं इसको ओपन कर लेता हूँ। यहाँ मुझे इसके पीछे के सारे पेज खोलने होंगे। सारे पेज में खोल लेता हूँ, देखिए इसके। तो मैं देखते हैं इसमें प्रॉब्लम क्या है। पहले से डेटा ऑफ कर लेना होगा, मैंने ऑफ कर दी। दोस्तों आज मैं अभी अपनी दुकान पर ही हूँ। अगर आपको बाहर का कोई नॉइस या वगैरह कुछ कोई किसी की आवाज़ है तो उस पर प्लीज़ गौर मत दीजिए, इग्नोर करो। सिर्फ जो मैं बोल रहा हूँ या बता रहा हूँ आप उसको ध्यान में दीजिए, क्योंकि मैं दुकान पर ही हूँ, बाहर नहीं हूँ। तो मैं अपने काउंटर पर ही यहाँ पे वीडियो बना रहा हूँ। तो अगर दोस्तों मेरे चैनल पर आप कुछ सीखना ही चाहते हो तो मेरे चैनल से जुड़े रहे, वरना अनसब्सक्राइब करके जा सकते हैं। मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, मैं आपको सिखाने आऊँगा। देखिए यहाँ पे ये इसका बोर्ड है। यहाँ पे मुझे कुछ जला वाला वगैरह नहीं दिख रहा है। तो सबसे पहले हम स्टार्टिंग कहाँ से करते हैं आपको मैं बता दूँ। तो मैं इसको थोड़ा आगे की तरफ कर लेता हूँ। तो हम जिसे में देख लीजिए आप एक बार। तो इसमें दोस्तों मुझे देखना होगा कि इसमें वोल्टेज वगैरह पूरी आ रही है नहीं। तो देखिए इसमें सप्लाई हटा रखी है, किसी ने ट्रांसफार्मर लगा रखा है, सही कर रखा है, क्योंकि सप्लाई जाएगा जल्दी जाती है। तो इसमें मैंने दिखा रहा हूँ, देखिए पहले सबसे पहले हमें वोल्टेज चेक करनी होगी। मतलब इसे ऑन करके वोल्टेज चेक करेंगे तो हमारी वोल्टेज प्रॉपर आ रही है नहीं है। ये ऑन हो चुका है। तो मल्टीमीटर को 200 वोल्ट पे सेट करूँगा। तो मैं थोड़ा अपना मीटर को आपको दिखा दूँ, थोड़ा प्रॉब्लम हो रही है। मैं मीटर को एक बार सेट करता हूँ पहले, कैमरे को एक बार। देखिए मैंने सेट कर दिया है यहाँ पे और मैं मीटर को 200 वोल्ट पे सेट करके रखा है। तो मैं इसके देखिए यहाँ पे जो ये आप पिने देख रहे होंगे, एक ये वाली और एक ये वाली, ये तो उसकी है, मतलब एक पॉजिटिव एक निगेटिव, बीच वाला ग्राउंड। तो मतलब मैं वोल्टेज चेक करूँगा बीच वाले ग्राउंड पे लगा के ऊपर पिन पे। ठीक है, 14.6 वोल्ट आ रही है और नीचे भी देखता हूँ 14.2, मतलब इतने आसपास बिल्कुल इसमें वोल्टेज हमारी प्रॉपर आ रही है। तो हमारे यहाँ वोल्टेज प्रॉपर आ रही है। तो फिर हम एक बार IC तक चेक कर लेंगे। IC पे चेक करने के लिए देखिए हम ग्राउंड पे लगाएंगे इसको। ग्राउंड पे पिन, ये हमारी ग्राउंड है बीच वाली। ग्राउंड पे पिन लगा के ये हमारी यहाँ पे IC लगी हुई है, ये वाली। मैं एक बार आपको जूम तो मैं कर नहीं सकता क्योंकि थोड़ा मीटर क्लोज हो जाएगा। तो ये यहाँ दिख ली, ये पिन है आर्यन गौर से दिख ली, ये इसमें 4 IC लगी हैं। तो मैं फर्स्ट इस पर देख लेता हूँ। देखिए इस पर भी IC पर आ रही है वोल्टेज, बीच वाली ग्राउंड इस पर भी आ रही है। इस पर देखता हूँ, इस पर भी आ रही है। इस पर देखता हूँ, एक पे माइनस आएगा एक पे प्लस। देखिए बीच वाले माइनस आती है तो फर्स्ट पे प्लस, तो एक पे प्लस एक पे माइनस। तो यहाँ वोल्टेज हमारी प्रॉपरली आ रही है। तो हमें करना क्या है, वह वोल्टेज IC तक भी आ रही है, IC भी हमारी बर्न नहीं हुई है, बटनी है। तो हमें करना क्या है, इसमें स्पीकर कनेक्ट कर देना है। एक स्पीकर कनेक्ट कर देना है, मीटर की अभी जरूरत नहीं है। स्पीकर कनेक्ट करके हमें ये देखना है
सॉरी दोस्तों, मैं एक बार कैमरे को अच्छे से पहले सेट कर लेता हूँ। ये मैंने यहाँ कैमरा सेट किया और तो मैं यहाँ पे स्पीकर को लगाया। देखिए मैं स्पीकर को इसमें आउटपुट पिन में लगा दूँगा, वॉइस में भी एक में लगा दिया। ठीक है, तो अब मैं यहाँ पे इस पर साउंड चेक करूँगा, कोई आईसी के इस पर लगा के, मतलब इससे पता लग जाता है कि आईसी ठीक है या नहीं। तो देखिए इस तरह का साउंड आ रहा है। देखिए ऐसा लगाने पर, मतलब जो इसकी थर्ड पिन होती है, मतलब फर्स्ट वाली कहूँ या थर्ड वाली का दूँ, देखिए अगर आप आईसी को फर्स्ट नंबर से देखोगे तो फर्स्ट वाली होगी, अगर उल्टी तरह से देखोगे तो थर्ड वाली। तो थर्ड वाली का ऐसे कर रहा हूँ, तो आ रहा है। ठीक है, तो दूसरी पे देखता हूँ, दूसरी पे भी आ रहा है, तीसरी पे ये तो ऑडियो की है। तो देखिए आप सुन लीजिए, ऑडियो के लिए आज इस वाली पे नहीं बोल रहा कुछ भी। इस पर क्यों नहीं बोल रहा, ये दूसरी वाली इसकी है, मतलब रेड वाली। तो मैं रेड पे लगा कर देखता हूँ, और इस पर नहीं आएगी। मतलब ये हमारी आईसी प्रॉपर्ली सब चीज़ें। तो हमें प्रॉब्लम क्या है इसमें, आवाज़ और की है। तो इसमें हमें करना क्या है, इसका हमें टोन चेंज करना है। टोन मतलब वॉल्यूम, इसमें वॉल्यूम में प्रॉब्लम है, ये वॉल्यूम वगैरह हमें चेंज करने होंगे तीनों। तो देखिए दोस्तों, वीडियो लंबी तो जा रही है, पर मैं आपको बहुत ही केयरफुली समझा रहा हूँ, आपको बहुत ही अच्छे समझ में आएगा। तो हमें ये बोर्ड ओपन कर लेना होगा सारा यहाँ से। तो मैं आपको बोर्ड ओपन करके दूँ कि मेरी वीडियो लॉन्ग तो जाएगी, बट आपको इन्फॉर्मेशन बहुत अच्छी अच्छी मिलने वाली है। तो मैं यहाँ पे टोन को पहले बंद कर लूँगा। तो मैंने यहाँ से बंद कर लिया। आप चाह सकते हैं तो आप इसके तार भी हटा सकते हैं। मैंने मैन वायर हटा ली इसकी, और मैं इसको ये वाला जो पेच है इसको खोल लूँगा। तो हमें करना क्या है, हम इसके साथ ये दो टोन और एक वॉल्यूम वाला टोन चेंज कर देने होंगे, फिर हम इसको चेक करेंगे उसके बाद में। तो मैं इसको यहाँ पे खोल लेता हूँ पहले। तो मैं एक बार वीडियो इसको नहीं उल्टेगी थोड़ी। तो देखिए वॉल्यूम की मैंने यहाँ पेज खोल ली, और इसका बीच में पेज खोल लिया सेंटर का। तो मैं इसको बोर्ड को इसमें से निकालने की कोशिश करूँगा, काफ़ी टाइट है देखिए। तो इसमें बोर्ड ही निकल गया। इसको तो एक तरफ रख देता हूँ मैं, प्लास्टिक का जो ऑन ऑफ सॉकेट है। तो मैं बोर्ड लिया देखिए, और मुझे ये वॉल्यूम इसमें से डिस्कनेक्ट करने होंगे, मतलब निकालने होंगे। तो इन्हें निकालने के लिए या तो मैं इसको जिक को भी यहाँ से हटा लूँगा, इनको सभी को, या मैं ऐसे ही निकाल लूँगा। मैं इनको यहाँ पे रख के, इसको सिस्टम को रख के, तो इनकी सोल्डरिंग हटानी पड़ेगी मुझे। तो देखिए मैं इनकी सोल्डरिंग हटा लेता हूँ। इसमें जो भी वैल्यू के हैं वही डालने होंगे, अगर वो वैल्यू नहीं तो मिलती जुलती वैल्यू डाल सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो मैं इसकी सोल्डरिंग यहाँ पे सारी हटा लूँगा। अगर आप जल्दी सोल्डरिंग करना चाहते हैं तो आप ब्रश से ऐसे सफा करके हटा सकते हैं। तो मैं इसकी सारी सोल्डरिंग सफा कर लूँगा यहाँ से, ये दोनों टोन की। तो देखिए मैंने इसकी सोल्डरिंग सफा कर लिया दोनों वॉल्यूम की। तो मैं इनको देखिए जॉइंट है, इनको धीरे से हम निकाल लूँगा ऐसे करके। तो देखिए दोनों निकल गए अच्छे से। तो देखिए यहाँ पे सोल्डरिंग भी ठीक है। तो इसमें आपको वैल्यू में दिखा दूँ ज़रा एक बार। यहाँ पे एक में ये 50 के का है और ये 100 के का है। तो हमें करना क्या है, इसमें दोनों ही 100 के डाल देने हैं, दोनों पे गेन बराबर आएगी। ठीक है, तो ये दोनों हमें डाल देने हैं। तो मैं यहाँ पे आपको न्यू दिखाता हूँ, मेरे पास न्यू है। आपको नहीं लगाना, इसमें बिल्कुल नए लगाने, कोई पुराना वगैरह नहीं लगाने। तो यहाँ पे मेरे पास है, तो मैं इसमें नए ही लगाऊंगा। तो देखिए मेरे पास ये है यहाँ पे 100 का ये है और एक ये है। तो हम इसको यहाँ पे लगा देंगे। तो इसमें कुछ छोटे से लगे रहते हैं, तो इसको पहले काटना होगा, तोड़ देना होगा। ठीक है, तो फिर दूसरे टोन में भी ऐसे हैं। तो ऐसे ही हमें यहाँ पे लगा देने हैं। देखिए हमें एक ये दो बदलने से काम नहीं चलेगा, एक मैन वॉल्यूम का है उसको भी चेंज करना होगा, और इस पर फिर अर्थिंग लगानी होगी। तो इस पर मैं सोल्डरिंग कर देता हूँ यहाँ पे। अब देख लीजिए मैंने वैसे टोन भी यहाँ पे लगा दिए हैं, और उसमें मुझे सोल्डरिंग करना रह रहा है यहाँ पे। देखिए दोस्तों, अगर आपके मन में है ही कि हाँ आपको काम सीखना है, तो मुझे कमेंट करके बता देना, मैं आपके लिए खास वीडियो बना दूंगा। मैं यहाँ पे काम ही सिखाता हूँ, वैसे काम करता भी हूँ। वैसे मेरे पास से भी कोई फॉल्ट ऐसा नहीं गया होम थिएटर वगैरह या साउंड सिस्टम में कि मुझसे नहीं हुआ हो दोस्तों।
मैंने कोशिश पूरी की है करने की, और अभी तक मेरे पास कुछ इनाम्स वगैरह भी आए हैं। हमारे जो कि SMPS वाले वो होते हैं, होम थिएटर में कहीं पर भी नहीं होते, तो वो मैं कर देता हूँ। आपको कुछ प्रॉब्लम हो तो बता देना। तो देखिए मैंने टोन तो लगा दिए हैं, इसमें अर्थिंग देनी वगैरह है कि मतलब ऊपर की तरफ से इसमें अर्थिंग पहले भी दी हुई थी। तो मैं इसमें पहले हल्की हल्की ऊपर की तरफ सोल्डिंग कर लूँगा। देखिए थोड़ा सा इसको ब्लेड से सफा करना होगा। तो मैं इस पर यहाँ से यहाँ तक एक तार लगा दूँगा, ठीक है, अर्थिंग के लिए, जिसमें पहले लगा था, ठीक है। तो देखिए मैंने यहाँ पे अर्थिंग लगा लिया। अब हमें इसको डिटो ऐसे ही बंद कर लेना है, आपको कुछ नहीं करना, आप सिर्फ आपको वॉल्यूम फ्रंट वाला चेंज करना है। तो हम इसको ऐसे ही बंद कर लेंगे। अब जैसे हमने ये चीज़ पैनल वगैरह से ये चीज़ खोली थी, जो फ्रंट का है बस वो हमें वो चेंज करना होगा। तो मैं इसको ऐसे ही बंद कर लूँगा यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे अच्छे से पैक करना है आपको, देख लीजिए। ठीक है, आपको बहुत ही अच्छे से पैक करना है। देखिए इसमें नोब मैं अलग लगाऊंगा, क्योंकि ये जो मेरे पास वॉल्यूम है ये अलग नोब के हैं, जिसमें नोब थी वो मेरे पास वॉल्यूम नहीं है। ये ज़्यादातर कम ही मिलते हैं तो ज़्यादा टाइम तक भी नहीं चलते। जो मैंने नोब के दिखाए हैं ज़्यादातर हम यही चल रहे हैं उसका। तो सभी एम्पलीफायर वगैरह में भी यही आ रहे हैं। तो इसमें मैं यूनिवर्सल नोब लगा दूँगा, ठीक है। तो मैंने कस दिया है यहाँ पे, और मैं इसका भी ये वाला पेच भी लगा दूँगा। ठीक है, तो कस देना है कैड़ा, इसमें ढीला नहीं छोड़ना है। तो आपको ये चीज़ का ध्यान रखना है, पेच ढीला नहीं रहना चाहिए, क्योंकि इसमें को एयर पास नहीं होना चाहिए, लेस फटेगी होनी, ठीक है। तो हमने देखिए यहाँ पे कर दिया इसको। तो मैं इसमें नोब लगा दूँगा, कोई ढूंढ के मेरे पास है तो मैं इसमें लगा दूँगा। तो मेरे पास फ़िलहाल ये नोब है, तो मैं इसको यहाँ पे लगा दूँगा। मैंने लगा दी। एक और देखता हूँ मैं क्या मेरे पास है। या तो मैंने लगा दी, देखिए मैं दूसरी भी यहाँ पे लगा रहा हूँ, ठीक है। तो लग गई है, ठीक है। तो दोनों नोब लग गए यहाँ पर। तो आपको अब करना है, आप फ्रंट वाला का भी चेक कर लेना। फ्रंट वाला मतलब ये टोन चेंज करना ही है, चेक नहीं करना ही है चेंज, ये वाला। तो एक बार मैं कैमरे को ले जाता हूँ आपके सामने, यहाँ पे ये वाला। तो इसको करना क्या है, ऐसे निकाल लेना है। एक इसमें टोन ये बहुत अलग है, बट हमें चेंज करना ही है। तो हमें जैसे भी करना होगा इसको खोलना होगा। तो ये जो पेज है यहाँ का, इसे मैं खोल लूँगा। आप पहले बिना टोन करे चेंज करे वैसे चेक कर सकते हैं, बट ये टोन चेंज कर ही दूँगा, ये काफ़ी पुराना भी हो चुका है। तो एक बार वैसे हम इसे ऐसे ही चेक कर लेते हैं, अगर चलता है तो ठीक है, वरना फिर हम टोन चेंज कर देंगे। तो मैं इसका पावर प्लग जो है बोर्ड में लगाता हूँ एक बार। तो इसकी जो ऑडियो वाली पिन है, मैं इसको इनपुट सेक्शन में लगाता हूँ। सेक्शन लगाई और आवाज़ बढ़ाई। तो मैं चेक करता हूँ मेरे पास कोई भी आवाज़ वगैरह नहीं आई। तो यहाँ पे साउंड आ रहा है, तो मुझे ये टोन चेंज करना ही होगा, ठीक है। तो ये टोन चेंज करना होगा, इसको हमें निकाल लेना होगा। तो इसको निकालने के पहले ऐसे ही सोल्डिंग हटाएंगे, जैसे मैंने बताया था आपको। तो पहले मैं इसको थोड़ा एक तरफ को कर लेता हूँ, इसको अच्छे से एक बार मतलब एक तरफ कर लेता हूँ, जिससे कि निकालने में भी और लगाने में भी इसको बहुत आसानी होगी। देखिए दोस्तों, वीडियो लंबी हो रही है, इस पर गौर मत दीजिए। ये है कि मैं आपको इन्फॉर्मेशन इसमें बहुत ही अच्छी दे रहा हूँ, और मैं आगे भी इसमें आपको कुछ बात बताऊंगा। तो
दोस्तों कुछ सीखना है तो टाइम तो देखिए, किसी चीज़ को टाइम देना होगा। तो मैंने ये चीज़ अलग कर दी इसकी, होम थिएटर को मैं थोड़ा आगे की तरफ कर दूंगा। तो यह देखिए हमारा ये है इसका फ्रंट जो है मैन वॉल्यूम, ठीक है। तो मैं इस मैन वॉल्यूम की सोल्डिंग हटानी होगी और यहाँ पे सोल्डिंग हटा के दूसरा, तो मैं इसकी सोल्डिंग हटा लेता हूँ। तो दोस्तों देखिए मैंने इसका वॉल्यूम निकाल लिया है ये। तो इस वॉल्यूम को आप अगर लेने जाओगे तो आपको ऐसे कहोगे ना होम थिएटर का वॉल्यूम चाहिए, तो आपको ऐसे नहीं देगा। तो इसके तो दोस्तों देखिए जैसे कि मैंने वीडियो पोस्ट करके आपको टोन इसमें जो दूसरा डाल के दिखा दिया है, तो इसमें ओरिजिनल टोन में डाल दिया मैंने, बट फिर भी इसमें कोई ऑडियो वगैरह नहीं आ रही। तो मैं इसमें अब करना क्या होगा, मैं इसमें ऑडियो ट्रेस करनी होगी, कहाँ पे ऑडियो ट्रेस में फॉल्ट है। तो ऑडियो ट्रेस में सिर्फ एक ही जगह फॉल्ट हो सकता है, जहाँ के तक कि कोई रेजिस्टेंस कुछ वगैरह छोटे छोटे कंपोनेंट शॉर्ट हो। तो इसमें मैंने चेक कर लिया है, कोई भी शॉर्ट नहीं है। लेकिन मैं अब यहाँ पे ये जिक लगी हुई है, आप देख पा रहे हैं कार्ड में से आ रही है जिक, ये कार्ड में लगा हुआ है इसमें, देखिए ये वाला जिसमें ये बल्ब जल रहा है। तो मैं इसको जिक को हटा के यहाँ पे देखता हूँ, फिलहाल मैं जिक को लगे लगे देखता हूँ, यहाँ पे देखिए कोई ऑडियो नहीं आ रही ऐसे, ठीक है। तो मैं एक बार जिक को हटा लेता हूँ। तो मैं वॉल्यूम देखिए इस तरह की आवाज़ आ रही है, मतलब ये यहाँ पे आप गौर से देख लीजिए एक बार। ये हमारे यहाँ पे जो 4 पिने हैं, 5 बीच वाली ग्राउंड है, 2 इधर के लेफ्ट राइट है और 2 इधर का आउटपुट है। मतलब जो इसमें से जा रही है वो तो कार्ड के लिए इनपुट दे रहा था, यहाँ से कार्ड इनपुट ले रहा था, यहाँ पे जो कार्ड है हमारा आउटपुट दे रहा था। इधर की 2 लैग जो हैं, ये 2 लैग, ये वाली 2 हैं, ये देखिए एक स्पीकर की है दूसरे स्पीकर की, ठीक है। तो ये जो हमारी एक स्पीकर की इनपुट है, ये दूसरे स्पीकर की इनपुट है, ठीक है। बीच वाली ग्राउंड है। तो यहाँ तक देखिए अब ऑडियो आती है, जैसे मैं क्लिक कर रहा हूँ। तो हमें क्या करना होगा, इसका USB वगैरह कनेक्ट नहीं करते और चलाते नहीं, इसमें शॉर्टिंग है। तो उसकी हम शॉर्टिंग निकालेंगे, क्योंकि वो कार्ड है, कार्ड वो चेंज ही होता है। तो कस्टमर ने क्या कहा, उसका कार्ड चेंज नहीं करना, उससे मैंने बूझ ली थी, वो USB वगैरह नहीं चला। तो हमें क्या करना होगा, बीच वाली पिन को छोड़कर लेफ्ट ये 2 और ये 2 पे ऐसे जंपर लगा देना होगा। तो हम इसको एक बार ऑफ कर लेंगे। तो मैंने ऑफ कर लिया। तो जो फर्स्ट पिन पे मैंने देखिए यहाँ पे जंपर किया, और फर्स्ट ही पिन पे ऐसे ही आपको दूसरी पे जंपर कर देना है। तो आप गौर से देखिए बहुत काम की वीडियो है, हर चीज़ इसमें मैं क्लियरली आपको समझा रहा हूँ। देखिए मैंने हर टोन चेंज करके देख लिया था, पर इसमें चल नहीं रहा था। कारण यही था कि इसमें कार्ड में ऑडियो जो है शॉर्टिंग दे रहा था, ठीक है। तो पहला तो कर दिया, और दूसरा दूसरे से करना है, ठीक है। जो बीच वाला है वो छोड़ देना है हमें। तो देखिए मैंने यहाँ पे जंपर कर दिया है, तो मैंने ये जिक हटा दी है। ये जिक सिर्फ USB कार्ड की, अगर USB कार्ड आप नया लगाएंगे तो वो चल जाएगा प्रॉपर्ली। अब ये हमें मोबाइल से कनेक्टेड करना है, तो सिर्फ हम देखते हैं ये चला के चला है नहीं चला है। तो मैं इसकी वॉल्यूम एक बार डाउन कर देता हूँ, यहाँ पे वॉल्यूम फुल है, इसकी मंदी कर लेता हूँ। तो मैं इसको ऑन करके देखता हूँ अब। तो मैंने ऑन किया, देखिए ऑन हो रहा है। वर्क करने लगा है प्रॉपर्ली। तो हम इसको ऐसे ही यहाँ क्लोज कर देंगे। लेकिन इसकी प्रॉब्लम सभी सॉल्व हो गई मेरे हिसाब से। अगर वो USB कार्ड चालू करवाना चाहता है तो चालू हो जाएगा, अन्यथा आप इसको ऐसे ही बंद कर दो, आपकी प्रॉब्लम बिल्कुल सॉल्व होगी। तो दोस्तों आपको बिल्कुल समझ में आ गया क्लियरली। आपको मैं एक बार दोबारा से बता दूँ, जब ऐसी प्रॉब्लम फॉल्ट आए तो उसमें कोई भी साउंड नहीं आ रहा, सबसे पहले IC पे वोल्टेज चेक कर लेंगे, IC पे वोल्टेज बराबर आ रहे हैं या नहीं, ठीक है। IC चेक करने के बाद अगर वोल्टेज बराबर आए तो फिर IC देखनी होगी बर्न तो नहीं हो रही, ठीक है। बर्न नहीं हो रही तो फिर यहाँ पे ऐसे देखना है, ऐसे करके ऐसे। अगर सब पे साउंड आ रहा है तो ओके है। फिर हमारा फिर टोन पे जाना है, मतलब जो वॉल्यूम होते हैं उन पे जाना है। वॉल्यूम्स पे जाने के बाद फिर हमें फिर भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती तो फिर ट्रैकिंग करना, कोई जंपर वगैरह टूटा तो नहीं है, ठीक है। फिर भी नहीं हो रहा है तो फिर ये वाला जो सॉकेट लगता है इसको चेंज कर दीजिए, 100% गारंटी से ये हो जाएगा। यहाँ पे मैंने A to Z इसमें ऑडियो के
प्रॉब्लम आपको क्लियरली समझा दी। कुछ प्रॉब्लम हो आपके मन में तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बता देना। और आपको भी अच्छा लगेगा क्योंकि मैंने ये वीडियो बनाई तो FND का हो या कोई किसी भी कंपनी का हो, तो मैंने इसका क्लियरली साउंड प्रॉब्लम कर दिया है। तो आप ऐसे ही इसको क्लोज़ कर लेंगे और इसमें जो है टोन वगैरह सब फिट कर देंगे। तो मैं यहाँ पे इसको बंद कर लूँगा। तो दोस्तों ये मेरा ओके हो गया। वैसे मुझे कुछ भी छेड़ने की ज़रूरत नहीं है, इसको बंद कर दूंगा मैं और ये चल जाएगा, बिल्कुल फिट है। दोनों से स्पीकर बज रहे हैं, सब कुछ कंप्लीट है। आज के लिए इतना ही दोस्तों, थैंक यू। कुछ प्रॉब्लम हो तो कमेंट्स में ज़रूर बताएं। वीडियो पसंद है तो प्लीज़ लाइक कर लेना और मेरे चैनल को नया है तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर लेना। आज के लिए इतना ही, थैंक यू, टाटा बाय बाय।